किस तरह से खराब डोरबेल को ठीक कर सकते हैं। मेरे पास जो डोरबेल है उसका प्रॉब्लम ये है कि ना AC वोल्टेज पे चल रही है, ना ही DC वोल्टेज पे चल रही है, यानी कि ना वो 220 वोल्ट पे चल रही है, ना ही ये सेल की मदद से चल पा रही है। अब मेरे पास जो डोरबेल है या किसी भी कंपनी की जो डोरबेल होगी, इसके अंदर 3 ही मेन चीज़ें होंगी। तीनों चीज़ों को आपको बताऊँगा कि आपने किस तरह से चेक करना है, और उनमें से एक चीज़ जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर वो चीज़ खराब होगी तो आपकी डोरबेल किसी काम की नहीं रहेगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको तीनों चीज़ों के बारे में बताता हूँ। तो डोरबेल को खोलने के लिए आपने सिंपली ये चारों फीचर को खोल लेना है। जो डोरबेल को यहाँ पे मैंने खोल लिया, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि डोरबेल के अंदर जो सिंपल डोरबेल होती है उसके अंदर 3 मेन चीज़ें होती हैं, जिसमें से एक स्पीकर होता है, एक इसकी किट होती है और एक इसकी आईसी होती है। तो जो सिंपल डोरबेल है उसके अंदर ये 3 चीज़ें होंगी। किट में और आईसी में थोड़ा सा डिफरेंस हो सकता है, यानी कि शेप में या लुक वाइज कुछ चेंज हो सकती है, लेकिन होंगी ये 3 चीज़ें। तो इन 3 चीज़ों को बाहर निकाल लेते हैं और बारी बारी तीनों चीज़ों को चेक करते हैं। सबसे पहले हम स्पीकर को चेक करेंगे। तो स्पीकर को चेक करने के लिए स्पीकर के दोनों वायर्स को उतारेंगे और इसको मल्टीमीटर से चेक करेंगे। तो पहले इसकी वायर उतार लेते हैं, फिर इसको मल्टीमीटर के साथ चेक करते हैं। तो स्पीकर को यहाँ पे मैंने उतार लिया। अब आपने मल्टीमीटर लेना है और उसको आपने ये डायोड वाले ऑप्शन पे सेट करना है। जिस साइड पर डायोड और कंटिन्यूटी का ऑप्शन होता है वहाँ पे आपने उसको सेट कर देना है। तो यहाँ पे सेट करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं मेरा मीटर अभी ये डायोड पे है, तो मैं इसको बदर पे कर दूंगा, यानी कि कंटिन्यूटी पे कर दूंगा। जहाँ पे वो वाईफाई जैसा निशान आता है ना, उसको कंटिन्यूटी कहते हैं। तो वहाँ पे मैं इसको सेट कर दूँगा। वहाँ पे सेट करने के बाद आपने जो मीटर की वायर्स हैं उनको स्पीकर के साथ लगाना है। नेगेटिव पॉजिटिव का इसमें कोई इशू नहीं है, आप चेंज आगे पीछे भी इसको कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको लगाया, आप देख सकते हैं इस मीटर में कोई आवाज़ नहीं आई। अब वायर चेंज करके भी देखते हैं, अब भी आप देख सकते हैं मीटर में कोई आवाज़ नहीं आई, यानी कि जो स्पीकर है ये खराब है। इस तरह बजर की आवाज़ आएगी, अगर आपका मीटर ठीक होगा बजर की आवाज़ आएगी और यहाँ पे कोई रीडिंग आएगी, जिस तरह इस तरह करने पर आई है। लेकिन जब मैं स्पीकर के साथ वायर लगा रहा हूँ तो कोई बजर की आवाज़ नहीं आ रही, और ना ही इसमें जो है कोई साउंड नज़र आ रही है हमें, तो कोई रेटिंग भी हमें यहाँ पे शो नहीं हो रही। तो सबसे पहला तो इसका जो है तो स्पीकर ही ख़राब है। तो स्पीकर को चेंज करके देखते हैं, हो सकता है स्पीकर का ही फॉल्ट हो, नहीं तो हम इसको किट को भी चेक कर लेंगे। ये तो स्पीकर को हमने चेक किया, स्पीकर ख़राब है। ये बस नया स्पीकर है, दोनों की वैल्यू सेम है, 0.5 वाट 8 ओम। तो अब इसको भी चेक कर लेते हैं। इसको चेक करने के बाद मीटर के अपनी किट के साथ लगा के देखें कि स्पीकर जो बेल है वो चलती है या फिर नहीं चलती। तो सिंपली मीटर को अपने कंटिन्यूटी पे रखना है और दोनों वायर्स को स्पीकर के साथ लगा देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मीटर से बदल की आवाज़ भी आ रही है और रीडिंग भी शो हो रही है, यानी कि ये वाला स्पीकर ठीक है। अब इस स्पीकर को हम अपनी किट के साथ लगाते हैं, उसको चला के देखते हैं। ये तो स्पीकर यहाँ पे हमने चेंज कर दिया है, इनपुट पे सप्लाई भी कनेक्ट कर दिया है, और ये रही हमारी दोनों आउटपुट की वायर्स, जिनको टच करने से जो बेल है वो चलती है। तो सप्लाई को ऑन करते हैं, वोल्टेज को 4.7 पे सेट कर देते हैं और दोनों वायर्स को आपस में टच करके देखते हैं। तो इन दोनों वायर्स को मैं आपस में कनेक्ट कर देता हूँ, जो कि आउटपुट की वायर थी। इन दोनों को मैंने कनेक्ट कर दिया है। स्पीकर को चलना चाहिए था लेकिन स्पीकर नहीं चला, इसका मतलब स्पीकर के अलावा किट में भी फॉल्ट है। तो अब किट को देखते हैं कि इसको हमें किस तरह से ठीक करना है। बाय द वे इस पावर सप्लाई की भी वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप देखना चाहें तो वहाँ जाकर देख सकते हैं। ये तो हम इस किट के ऊपर देख सकते हैं कि कोई भी चीज़ यहाँ पे ब्लास्ट नहीं हुई। तो कैपेसिटर को देख लेते हैं। कैपेसिटर यहाँ पे ठीक है। कैपेसिटर के ऊपर अगर आपको हल्का सा भी गैप नजर आए इस जगह पे तो कैपेसिटर ख़राब होगा, कैपेसिटर को आपको चेंज करना पड़ेगा। उसके बाद जो ट्रांजिस्टर है उसको भी देख लेते हैं कि कहीं से डैमेज तो नहीं है। ट्रांजिस्टर भी यहाँ पे ठीक है, कहीं से डैमेज नहीं हुआ हुआ। उसके अलावा डायोड भी ठीक है। अब हमने ऊपर से तीन चीज़ों को देख लिया, मल्टीमीटर के साथ इन सारी चीज़ों को चेक कर लेते हैं। तो मल्टीमीटर के साथ पहले हम डायोड को चेक करते हैं। तो मीटर को मैंने डायोड वाले ऑप्शन सेलेक्ट कर दिया है। अब सिंपली डायोड की नेगेटिव साइड पे मीटर की नेगेटिव लगाएंगे और डायोड की पॉजिटिव साइड पे जो मीटर का पॉजिटिव है उसको लगा देंगे। तो यहाँ पे मैंने लगा दिया दोनों को, यानी कि डायोड को फॉरवर्ड वाइज में हमें कनेक्ट करना है दोनों वायर्स को। तो रीडिंग आ रही है, इसका मतलब डायोड हमारा ठीक है। अगर आपको डायोड चेक करना नहीं आता तो आप ये वाली वीडियोस मेरी देख सकते हैं, इसमें मैंने आपको डिटेल के साथ बताया कि डायोड को किस तरह से चेक करते हैं। इसके बाद हमें ट्रांजिस्टर को चेक करना है। तो ट्रांजिस्टर को चेक करने के लिए हमें इसको सप्लाई देनी पड़ेगी। तो पहले इसको हम सप्लाई देते हैं, फिर इसको चेक करते हैं। सप्लाई को मैंने ऑन कर दिया और मीटर को डीसी पे सेट कर दिया। मैं आपको बताता हूँ कि आपने ट्रांजिस्टर किस तरह से चेक करना है। तो जो भी ट्रांजिस्टर आपके बोर्ड के ऊपर लगा हुआ है या आपके किट के ऊपर लगा हुआ है उसके ऊपर एक नंबर लिखा होगा। मेरे पास जो लगा है उसका नंबर है 8550। तो मैंने 8550 की पिन आउट जो थी गूगल से निकाल ली है। आप सिंपली लिख लें 8550 ट्रांजिस्टर पिन आउट या पिन कॉन्फ़िगरेशन। तो आपको गूगल से डाटा शीट मिल जाएगी कि पहली लेग कौन सी है, दूसरी कौन सी है और तीसरी कौन सी है। लेग से मुराद इसकी पहली टांग निकली है वो कौन सी है, दूसरी टांग किसकी है, तीसरी टांग किस चीज़ की है।
तो यहाँ पे हमने बेस और कलेक्टर के वोल्टेज को चेक करना है। तो इस ट्रांजिस्टर की सेंटर वाली पिन बेस की है और जो राइट साइड वाली है वो कलेक्टर की है, फर्स्ट पिन मीटर की है। तो हम सेकंड वाली पिन को और राइट साइड पे जो सी पिन है उसको हम उसके वोल्टेज को चेक करेंगे, वो 0.7 होने चाहिए। 0.7 हो 0.6 से लेकर 0.8 तक वो चल जाएंगे। इससे कम या ज़्यादा होंगे तो ट्रांजिस्टर ख़राब होगा। तो बेस मैंने नेगेटिव वायर लगा दी है, यानी कि सेंटर वाली पिन पे ब्लैक वायर और राइट साइड वाली पिन पे पॉजिटिव लगा दिया, तो वोल्टेज आया 0.628, यानी कि ये ट्रांजिस्टर हमारा ठीक है। अगर इससे कम या ज़्यादा होंगे तो ट्रांजिस्टर ख़राब होगा, ट्रांजिस्टर को आपने चेंज करना है। तो ये सर्किट भी हमने यहाँ पे चेक कर लिया, सर्किट हमारा बिल्कुल ठीक है, स्पीकर भी ठीक है। सर्किट का काम ये होता है कि 220 AC को स्टेप डाउन कर देता है बगैर ट्रांसफार्मर के 4.7 DC में, और IC से हमारी साउंड निकलती है। ये दोनों चीज़ें ठीक है, इसका मतलब हमारी IC ख़राब है। तो जैसा कि शुरू में आपको बताया था कि IC ख़राब होगी तो उस पर आपकी पहले रिपेयर नहीं हो सकती। तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें, बेल आइकन भी प्रेस कर लें। मिलता हूँ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।